नमस्कार दोस्तों, पावरफुल एस्ट्रोलॉजी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारी चर्चा का विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है। हर इंसान अपने नाम का महत्व और जिंदगी में उसका प्रभाव जानना चाहता है। हम ए से जेड तक सभी के बारे में एक एक करके वीडियो बनाएंगे। आज हम ए से शुरू होने वाले नामों के व्यक्तियों के बारे में ज्योतिष की नज़र से बात करेंगे। अगर आप इन लोगों के व्यक्तित्व के बारे में बहुत कुछ जानना चाहते हैं तो वीडियो पूरी देखें। यह लोग काफ़ी मेहनती और धैर्य वाले होते हैं। इन्हें आकर्षित दिखना पसंद होता है। ये खुद को किसी भी परिस्थिति में ढाल लेने की गजब की क्षमता रखते हैं। करियर की बात करें तो किसी भी काम को अंजाम देने के लिए चाहे जो करना पड़े ये करते हैं, लेकिन लक्ष्य तक पहुंचने से पहले ये कभी हार कर बैठते नहीं। यह लोग रोमांस के मामले में जरा पीछे रहना ही पसंद करते हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वे प्यार और अपने करीबी रिश्तों को अहमियत नहीं देते। बस इन्हें इन चीज़ों का इजहार करना अच्छा नहीं लगता। सच और कड़वी बात भी इन्हें खुलकर कह दी जाए तो ये मान लेते हैं, लेकिन इशारों में या घुमा फिरा कर कुछ कहना इन्हें पसंद नहीं। यह लोग हिम्मती भी काफ़ी होते हैं, लेकिन जल्दी गुस्सा आना इनकी बड़ी कमी है। ये लोग जिद्दी होते हैं। ये जिस काम को ठान लेते हैं उस काम को अंत तक करके ही दम भरते हैं। इनको हर चीज़ जीवन में देर से या मुश्किल से मिलती है, लेकिन जब इन नाम के लोगों को सफलता मिलती है तो वो सफलता चरम सीमा पर होती है। इनके जीवन में संघर्ष होता है, लेकिन ये अपने लक्ष्य को हासिल कर ही लेते हैं। दोस्तों, हम कोशिश करते हैं कि शॉर्टकट वीडियोस में ही आपको पूरी जानकारी दे दें। आप हमारे चैनल पर रोजाना एक नई महत्वपूर्ण वीडियो का लाभ उठा सकते हैं। बस आपको सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकॉन पर क्लिक करना होगा।